हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सेंट्रीडॉस का क्या बिगेस्ट मिस्टेक्स है। यहाँ देख सकते हैं आप लोग कि यहाँ पे सेंट्रीडॉस डिज़ायर लिखा गया है, लेकिन यहाँ पे स्विफ्ट नहीं लिखा गया, इसलिए ये भी एक फर्स्ट मिस्टेक हो सकता है। सेकंड, सेंट्रीटॉय KRT, बट ये दिखता तो है पूरा क्रेटा, लेकिन KRT का कोई मॉडल कार ही नहीं निकला अब तक। और 1.6 KRT 1.6 पता नहीं क्या नाम दिया गया। यहाँ पे सेंट्रीटॉय स्पोर्ट्स इको लिखा है, स्पोर्ट्स इको, बट ये इको स्पोर्ट होना चाहिए, इसका एक्चुअली उल्टा लिख दिए, इको स्पोर्ट्स इको। ये है हम लोग सेंट्रीटॉय का कंपनी का है, टाटा सुमो, परंतु यहाँ पे खाली सुमो लिखा गया है। स्केल 1:32। स्केल मॉडल तो सारे मेटल का होता है, लेकिन ये तो प्लास्टिक है। ये ठीक ठाक है, नहीं ये ठीक ठाक नहीं है। यहाँ पे सेंट्रीटॉयज के जगह इनोवो लिखा गया, सेंट्रीटॉयज इनोवो, हम लोग देख सकते हैं, इनोवो INNOVO, इनोवो लिखा है, इनोवा होता है इसका नाम। ये है फॉर्च्यूनर, सेंट्रीटॉयज फॉर्च्यूनर। यह स्कॉर्पियो आप देख सकते हैं, परंतु इसमें भी खाली महिंद्रा स्कॉर्पियो स्केल 1:32 लिखा गया है। ये भी सेंट्रीटॉयज का है। तो फ्रेंड्स, ये सारी मिस्टेक किया गया है सेंट्रीटॉयज में, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड लाइक एंड शेयर।